आज हम पेपर स्पैरो बनाएंगे। ध्यान से देखना और अच्छे से आप भी ट्राई करना। चलो शुरुआत पेपर लेंगे। अब हम इसे 2 सर्कल लगाएंगे। सर्कल लगा लिए। अब हम इसे 2 छोटे सर्कल बनाएंगे। हमने 4 सर्कल बना लिए। अब हम इन्हें सीधे से कट करेंगे। कट कर लिए हैं। अब हम इन पे कोई भी कलर कर सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ग्रीन कलर करेंगे। अब हम दूसरे सर्कल पे पेंट करेंगे, कलर करेंगे। अब हमारे 2 सर्कल रेडी हो चुके हैं। अब हम दूसरे सर्कल छोटे सर्कल पे कलर करेंगे। अब हम इनको धूप में रखेंगे ताकि इनकी कलर सूख सके। हमारा पेंट सूखा है या नहीं? ये सूख चुका है। और अब हमने इसकी आइस बना ली है। आइस पे कलर कर दिया है और चबली बना ली है और इसके पैड भी बना लिए हैं। अब हम इनको गम से चिपकाएंगे। हमने 2 सर्कल को एक बना लिया है। अब हम इनको ऐसे मोड़ेंगे। अब हम इनको सीधे से कट करेंगे। अब हमने इसके पंख बनाने के लिए काट दिए हैं। अब हम इनको थोड़ा थोड़ा मोड़ेंगे। हमने मोड़ दिए हैं। अब इनको हम अलग अलग करेंगे और फिर हम इनको ऐसे बना देंगे। अब हम छोटे सर्कल को ऐसे चिपकाएंगे। अब हमने इसको चिपका दिया है। अब हम इसको ऐसे चिपकाएंगे। अब हम इनको सीधे से कट करेंगे ताकि हम इसके पीछे वाले पंख बना सकें। ये हमने ऐसे कट कर दिए हैं। हम इसको इधर मोड़ देंगे और इसको हम इधर मोड़ देंगे। फिर हम इसको इधर मोड़ देंगे और फिर हम इसको इधर मोड़ देंगे। फिर हम इसको इधर मोड़ देंगे और इसको हम इधर मोड़ देंगे। इसी तरह हमारे ये पीछे के पंख तैयार। अब हम इसको दोनों के बीच में चिपका देंगे। अब हम इसको आइस लगा देंगे जो इसके मुंह पे लगा देंगे। इसके पैर लगाएंगे। ये हमारी स्पैरो रेडी। अब हम इसको खड़े होने के लिए थोड़ा मोड़ देंगे। अब हमारी स्पैरो रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।